वालेकुम, क्या हाल है सबका। अब मैं आपके लिए लॉन्ग का ड्रेस डिज़ाइन लेके आई हूँ। ये देखिए मैं आपको दिखाती हूँ। ये देखिए इसका दामन दामन जो है ना वो चिकनकारी का है, और जो इसकी चाक है ना उस पर लैस लगाई है ये वाली सीक्वेंस वाली। और चाक के ये जो चिकनकारी है तो बॉर्डर है, इसके नीचे यहाँ पे ना ये टसल लगाए हैं छोटे छोटे ये बीड से। और इसका गला मैं आपको दिखाती हूँ। गला इस तरह से गोल गला बना के, तो ये चेपी से पट्टियाँ बना के ना ये तो इनको गुलाई में कर ली है इस आयरन करके। ये देखिए इस तरह से लगाई है, तो इसके अंदर एक बीच लगाएगा। जो इसके स्लीव हैं, स्लीव्स आप देखें, स्लीव भी चिकनकारी के हैं और साथ आगे ना एक एक बीड्स लगा दी। ये इसकी बैक है। बैक भी चौक पे ना लैस लगाई है और नीचे दामन पे भी लैस लगा दी। और इसका दुपट्टा मैं आपको दिखाती हूँ। दुपट्टा भी चिकनकारी में है। ये देखिए इस तरह से इसकी ना साइडों पे चिकनकारी है, और जो दामन इसका जो पल्लू है ना, पल्लू पे इस तरह से लैस लगा दी है। और इसका जो ट्राउज़र है, ट्राउज़र जो मैं आपको ये दिखाती हूँ, देखिए ये ना इस तरह से बेल शेप में तैयार किया, नीचे कट वर्क है इस तरह से। मैं उम्मीद करती हूँ आज आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी होगी। अच्छी लगी तो आपने मेरे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करना है और वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करें। अल्लाह हाफिज़।